आखिर ऐसा क्या है कांगो जंगल में जहां लोग जाने से भी डरते हैं? कांगो जंगल दुनिया का दूसरा सबसे खतरनाक जंगल है। यह जंगल इतना बड़ा है कि इसमें जर्मनी जैसे 10 देश समा सकते हैं। इसका एरिया 37 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है और इस जंगल में 10,000 से भी ज्यादा पेड़ पौधों की प्रजातियां पाई जाती हैं। यह जंगल साइज में जितना बड़ा है उतना ही डरावना और रहस्यमयी भी है, क्योंकि यहाँ 5,000 तरह के स्तनधारी जीव, 1,000 तरह के खतरनाक पक्षी और 300 से भी ज्यादा अजीबोगरीब जानवरों की प्रजातियां पाई जाती हैं। यहाँ ऐसे ऐसे जीव पाए जाते हैं जिनके बारे में आप कभी सोच भी नहीं सकते। और आपको ऐसे ही फैक्ट्स वीडियो में रुचि है तो हमारे साथ जुड़े रहिए।